तो अपने कॉकटेल को लेकर जब मैं मास्टर केज में जा रहा था तो मैंने देखा कि हमारे घर के पास में एक जंगली तोता बैठा हुआ है। तोते के बिल्कुल पीछे शिकरा है और वो उस पर हमला भी कर सकता है। फिर जब मैं अपने मास्टर केज में गया तो मुझे यहाँ पर दाने बिखरे दिखाई दिए। अब क्या ये दाने केवी ने गिराए हैं? वो तो मना कर रहा है, लेकिन मुझे पता है कि ये दाने हमारे इस डायमंड डव ने गिराए हैं। हमारा डायमंड डव हमेशा दाने वेस्ट करता है। फिंच के इस वाले नेस्ट को भी मैंने अब बिल्कुल साफ कर दिया है ताकि वो फिर से अंडे दे सके। और केवी हमारे हैंटेम कॉकटेल को देखकर फिर से गुस्सा हो गया है और उसे वहां से जाने को कह रहा है। हमारे फिंच के बच्चे अब काफी बड़े हो गए हैं और इन्होंने अच्छे से उड़ना भी सीख लिया।